ओए दोस्तों, आज होने वाली है सीजन 1, 2 और 3 की रेस। देखते हैं कौन जीतेगा, और जो भी जीतेगा उसे मिलेंगे 1 लाख डायमंड। ओए आलोक, मुझे और एडम चाचा को भी पार्टिसिपेट करना है। ठीक है ओए, तुम्हारे पास कार है तो जरूर कर सकते हो। हाँ, ये रही हमारे पास कार है। ऐसी खटारा कार से तू हमका क्या हराएगा बे अडम? वह तो देखते हैं नुबरे वाले साकुरा। चलो 1 2 3 गो। ओए ये रेस तो मैं ही जीतने वाला हूँ। अरे चाचा, क्या कर रहे हो? जल्दी भगाओ। अब ये क्या, एडम मेरे से आगे निकल गया। ओए क्या बात है, खटारा कार से रेस जीत गया। गाइस, एडम के लिए लाइक बनता है।